दोस्तों, क्या आपके बैंगन के पौधों पर भी फल छेदक या तना छेदक कीट लग गया है? यानी कि अगर आपके भी तने इस तरीके से मुड़ जाते हैं, नई-नई जो छोटी ब्रांचेस होती हैं वहाँ से आप मुड़ जाता है, तो आप ये देख सकते हैं ये कीड़ा जो होता है ये अपने अंडे छोड़ देता है तनों में और फल में जिसकी वजह से ये सड़ने और गलने लग जाता है। ये आप देख सकते हैं कितने गंदे तरीके से इसमें कीड़े लग चुके हैं। इसका एक ही उपाय है, आप इसको हटा दीजिए तोड़ के। आपको इसको मॉनिटर करते रहना है समय समय पर। जितने भी पत्ते हैं इन्फेक्टेड वो आप हटा दीजिए, तने को हटा दीजिए। उसके बाद नीम ऑयल या फिर किसी भी नॉर्मल इंसेक्टिसाइड्स का आप स्प्रे कर दीजिए और आपको हर हफ्ते स्प्रे करना होता है, क्योंकि बैंगन के पौधों पर कोई ना कोई बीमारियां लगती ही रहती हैं। कभी फल छेदक, कभी तना छेदक कीट लगते ही रहते हैं। कुछ भी इन्फॉर्मेशन मिला सब्सक्राइब फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।